नीली होती हैं, वे पूरी तरह नहीं सुन पाती और अगर सिर्फ एक आंख नीली हो तो उसी तरफ का कान बहिरा होता है, इसलिए उन्हें आवाज देकर उठाना इतना मुश्किल होता है। 2. उन्हें सनस्क्रीन की जरूरत पड़ती है। उनके मुलायम फर के नीचे की त्वचा गुलाबी होती है जो धूप में बहुत जल्दी जल सकती है, खासकर कान और नाक। 3. सफेद बिल्लियां असल में सफेद नहीं होती। उनके शरीर में एक खास जीन होता है जो असली रंग को बाहर आने से रोक देता है। फर के अंदर रंग नहीं दिखता, इसलिए रोशनी उस पर पड़कर सफेद दिखाई देती है, बिल्कुल बर्फ की तरह। लेकिन हो सकता है आपकी सफेद बिल्ली असल में नारंगी रंग की हो। अगर आपके पास सफेद बिल्ली का बच्चा है तो उसके सिर के ऊपर छोटा सा गहरा धब्बा देखिए, वही उसका असली रंग होता है।